क्या आपको पता है कि अंतरिक्ष में ध्वनि का अस्तित्व नहीं होता? जी हां, यह सच है। अंतरिक्ष एक वैक्यूम है जहां वायुमंडल नहीं होता। इसलिए जब आप वहां चिल्लाते हैं तो कोई भी नहीं सुनता। वैज्ञानिकों ने बताया है कि ध्वनि केवल तब फैलती है जब कोई माध्यम होता है, जैसे कि हवा या पानी। तो सोचिए, लाखों किलोमीटर दूर तारे आग के गोले की तरह जल रहे हैं, लेकिन हम उनकी आवाज नहीं सुन सकते। क्या आपको अंतरिक्ष के और भी रोचक तथ्यों के बारे में जानना है? हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें।